আমাৰ নিজৰ বুলি গৌৰৱ কৰিব পৰা সম্পদ কি আছে আপুনি এবাৰ ভাবক সমগ্র ভারতবর্ষত অসমতো সকলো সম্পদ এপদ এপদকৈ বিক্ৰী কৰা হল এপদ এপদকৈ ব্যক্তিগতকৰণ কৰা হল কিন্তু আটাইতকৈ ডাঙৰ প্ৰশ্ন যে দেশৰ সম্পদ সমূহ মোদীৰ বন্ধু মহলকে কিয় বিক্ৰী কৰিছে এই ডাঙৰ প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে মোদী চৰকাৰৰ 9 বছৰ বৰ্ষপূৰ্তিত 9টা ডাঙৰ প্ৰশ্ন কংগ্ৰেছে প্ৰশ্ন কৰিছে মোদীক যে মোদীৰ নিজৰ বন্ধুকে কিয় বিক্ৰী কৰা হল কিয় ব্যক্তিগতকৰণ কৰা হল অসমৰ সম্পদ সমূহ যিবোৰ সম্পদক লৈ আমি গৌৰৱ কৰিব পাৰো আমি কব বিচাৰিম চাহ বাগিচাৰ কথা আমি কব বিচাৰিম তৈল কথা আমি কব বিচাৰিম বিমানবন্দৰৰ কথা মুঠৰ ওপৰত কি ব্যক্তিগতকৰণ নকৰিলে এইখন চৰকাৰে 9 বছৰত মোদী চৰকাৰক ডাঙৰ 9টা প্ৰশ্ন কৰিলে কংগ্ৰেছে লৈ আহিছে এই মুহূৰ্তৰ আপডেট কিয় বন্ধু মহলক মোদীয়ে বিক্ৰী কৰিলে সম্পদ দেশৰ সম্পদ সকলোবোৰ মোদীয়ে নিজৰ বন্ধু মহলকে বিক্ৰী কৰিছে বুলি প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে 9টাকৈ ডাঙৰ প্ৰশ্ন কৰিছে মোদী চৰকাৰ 9 বছৰ সম্পূৰ্ণ আৰু এই 9 বছৰত 9টা প্ৰশ্ন এল আই চি ষ্টেট বেংকত জমা থোৱা সাধাৰণ জনতাৰ কষ্টৰ ধন কিয় অনিশ্চয়তাৰ গহ্বৰলৈ ঠেলি দিয়া হ'ল উল্লেখ কৰিছে 9 বছৰত দুগুণ নহ'ল কৃষকৰ আয় কিয় দুগুণ নহ'ল যিহেতু কৃষকৰ আয় দুগুণ কৰিম বুলি মোদীয়ে প্ৰতিশ্ৰুতি প্ৰদান কৰিছিল কিন্তু প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ সেই প্ৰতিশ্ৰুতি অসাৰ প্ৰতিপন্ন হৈছে 9 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱা মোদী চৰকাৰক 9টা ডাঙৰ প্ৰশ্ন কৰিলে কংগ্ৰেছে তাৰ ভিতৰত আছিল কিয় ব্যক্তিগতকৰণ কৰা হ'ল আৰু সমগ্ৰ সম্পদ কেৱল বন্ধু মহলক বিক্ৰী কিয় কৰা হ'ল মোদী চৰকাৰক সেই 9টা প্ৰশ্নৰ ভিতৰত লগতে এই কথাও সোধা হৈছে যে কৃষকৰ আয় দুগুণ কিয় কৰা নহ'ল য'ত কৃষকৰ আয় দুগুণ কৰিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি প্ৰদান কৰিছিল নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে 9টা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়ৰ ওপৰত প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে অজয় মাকেনে প্ৰশ্ন কৰিছে যে কিয় ধনীসকল ধনী হৈ গৈ আছে আৰু দৰিদ্ৰসকল আৰু দৰিদ্ৰ হৈ গৈ আছে দৰিদ্ৰসকলৰ একেবাৰে জুৰুঙা শেষ হৈছে আৰু ধনীসকল কিন্তু আৰু দুপদ দুপে ধনী হৈ গৈ থকা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে ৰাজহুৱা সম্পদসমূহ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ বন্ধু মহলকে বিক্ৰী কৰাৰ প্ৰক্ৰিয়া চলাই থকা হৈছে এই কথা উল্লেখ কৰিছে কংগ্ৰেছে উল্লেখ কৰিব লাগিব আমাৰ অসমৰ চাহ বাগানৰ কথা অসম বুলি ক'লে সম্পদসমূহৰ ভিতৰত আটাইতকৈ প্ৰথমে আহে চাহ আৰু চাহৰ কথা সমগ্ৰ বিশ্বই জানে কিন্তু আমাৰ অসমৰ কিমান চাহ বাগান এতিয়া নিজৰ হৈ আছে আপুনি অনুমান কৰক তৈলকে সম্পদসমূহ সম্পূৰ্ণৰূপে ব্যক্তিগতকৰণ কৰা হ'ল বিমানবন্দৰ সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত বিভিন্ন সম্পদসমূহ ব্যক্তিগতকৰণ কৰি থাকিলে এইখন চৰকাৰে মোদী চৰকাৰ 9 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ সময়ত এই 9টা ডাঙৰ প্ৰশ্ন কংগ্ৰেছে কৰিছে লগতে উল্লেখ কৰিছে যে কৃষকৰ আয় দুগুণ কৰিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল কিন্তু কৃষকৰ আয় দুগুণ হ'ল নে কিয় দুগুণ কৰা নহ'ল কৃষকৰ আয় সেই প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে 9টা বছৰ সম্পূৰ্ণ হ'ল কিন্তু এই 9টা বছৰত মোদী চৰকাৰ কিমান সফল হৈছে কিমান সফল হৈছে সাধাৰণ জনতাৰ উন্নতিৰ ক্ষেত্ৰত মোদী চৰকাৰ দৰিদ্ৰসকলৰ ক্ষেত্ৰত আচলতে কিমান সফল হৈছে দৰিদ্ৰসকলে কিবা লাভ পালেনে দৰিদ্ৰসকলৰ কিবা লাভ হ'লনে কিন্তু দৰিদ্ৰসকল আৰু দৰিদ্ৰ হৈ গৈ আছে ধনীসকলক আৰু ধনী কৰি নি আছে বণিক গোষ্ঠীৰ বাবে সেই এইখন চৰকাৰ নেকি সেই প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে কংগ্ৰেছে প্ৰশ্ন কৰিছে যে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে নিজৰ বন্ধু মহলকহে বিক্ৰী কৰিছে ভাৰতবৰ্ষৰ সম্পদসমূহ অসমৰ সম্পদ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ সম্পদ সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষৰ যিবোৰ সম্পদ আমি গৌৰৱ কৰিব পৰা সম্পদ আছিল সেই সম্পদসমূহ এফালৰ পৰা বিক্ৰী কৰা হ'ল ৰাজহুৱা সম্পূৰ্ণৰূপে দেখিবলৈ পোৱা গ'ল ব্যক্তিগতকৰণ কৰা হ'ল ৰাজহুৱা সম্পদসমূহ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ বন্ধু মহলক কিয় বিক্ৰী কৰাৰ প্ৰক্ৰিয়া চলাই থকা হৈছে বুলি প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে কংগ্ৰেছে দেশৰ সম্পদসমূহ মোদীৰ বন্ধু মহলক বিক্ৰী কৰিছে ডাঙৰ প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে অজয় মাকেৰে উল্লেখ কৰিছে যে যিহেতু কৃষকৰ আয় দুগুণ কৰিম বুলি উল্লেখ কৰিছিল লগতে এল আই চি ষ্টেট বেংকত সাধাৰণ জনতাই যিবোৰ কষ্টোপাৰ্জিত ধন থৈছে সেয়া অনিশ্চয়তাৰ গহ্বৰলৈ নিক্ষেপ কৰা হৈছে প্ৰশ্ন কৰিছে কংগ্ৰেছে 9 বছৰত কৃষকৰ আয় দুগুণ কৰা নহ'ল সাধাৰণ জনতাৰ বাবে কোনো ধৰণৰ উন্নয়নৰ পন্থা অৱলম্বন নকৰিলে চৰকাৰখনে মুঠৰ ওপৰত দৰিদ্ৰ জনতা আৰু দৰিদ্ৰ হৈ গ'ল আৰু ধনী শ্ৰেণীক আৰু ধনী কৰিলে এইখন চৰকাৰে प्रकार से मोदी सरकार ने हरेक इसमें हर विषय के ऊपर किस प्रकार से भारत को धोखा दिया है देश को धोखा दिया है और नॉर्थ ईस्ट के लोगों के साथ धोखा हुआ है। सबसे पहले अगर हम अर्थव्यवस्था इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो भारत के अंदर पिछले 9 वर्ष के अंदर देश के गरीब और गरीब होते चले गए और अमीर होते चले गए और भारत के अंदर जहां पर गरीब और अमीर को दोनों को एक साथ में दोनों के बीच में खाई और दूरी को कम करने की जिम्मेवारी सरकार की होनी चाहिए थी जो कांग्रेस पार्टी की सोच थी ठीक उसका उलट हुआ। यहां पर हम लोगों ने देखा कि जीएसटी लगा करके साधारण आदमी अगर कोई नमक भी खरीदने के लिए जाता है तो उसको भी टैक्स देना पड़ता है। एक तरफ तो साधारण आदमी के ऊपर जीएसटी लगा करके बोझ डाल दिया गया, दूसरी तरफ कॉर्पोरेट टैक्स जो कि बड़े पूंजीपतियों को देना होता उसको आधा कर दिया गया। तो सीधे सीधे ये सरकार के
काम करने का तरीका है। एक दर्जन से ज्यादा बार एक्साइज पेट्रोल और डीजल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर लगाई गई। उसका नतीजा क्या हुआ कि कांग्रेस के समय के ऊपर जहां पे जब $100 प्रति बैरल पेट्रोल का इंटरनेशनल क्रूड ऑयल का रेट था, आज वो घट करके $100 से घट करके $70 हो गया है। लेकिन पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, गैस, इन सब के रेट्स बढ़ गए। इसका फायदा मिलने की जगह सरकार ने 12 बार से भी ज्यादा एक्साइज ड्यूटी बढ़ा करके अपनी जेब भरे। बड़े बड़े जो मित्र पूंजीपति हैं उन लोगों को फायदा हुआ जो कि पेट्रोलियम सेक्टर के अंदर हैं, लेकिन साधारण जनता को नुकसान हुआ, उनको ऊपर बोझ बढ़ गया। गैस के सिलेंडर एलपीजी का जो 410 रुपया कांग्रेस के समय पे था, आज 1103 रुपया हो गया है, 170% की बढ़ोतरी हुई है। ये बावजूद उसके कि इंटरनेशनल क्रूड ऑयल कम हो रहा है। पेट्रोल 71 रुपए लीटर हमारे समय पे था, आज 100 रुपए टच कर रहा है, लगभग 57% बढ़ गया। और ये बावजूद उसके कि इंटरनेशनल प्राइसेस क्रूड ऑयल के कम हुए। डीजल 55 रुपए से बढ़कर के 100 रुपए तक के डीजल पहुंच गया है, बावजूद उसके कि इंटरनेशनल प्राइसेस कम हो गए। सरसों का तेल 90 से 143, आटा जो साधारण गरीब आदमी जो खाता है 22 से 35 रुपया बढ़ गया, दूध जो है 35 से 53 रुपया हो गया। तो ये सारी की सारी चीजें, ये पूरा हम लोग आपको अभी जो देंगे उसमें ये सब चीजें हैं, किस तरीके से इंटरनेशनल प्राइसेस कम होने के बावजूद, क्रूड ऑयल कम होने के बावजूद आज हमारे देश के अंदर ये सब चीजें महंगी मिल रही हैं, क्योंकि सरकार मुनाफा खा रही है या सरकार के मित्र पूंजीपति मुनाफा कमा रहे हैं। इसका नतीजा ये हो रहा है कि हिंदुस्तान में गरीबों की संख्या बढ़ती जा रही है और हमारे जो सबसे अमीर थे मित्र पूंजीपति, वो दुनिया के दूसरे सबसे अमीर आदमी एक वक्त बन गए थे, इससे पहले कि जब लोगों को पता चला कि असलियत क्या है। दूसरा, हमारे देश के अंदर किसानों की हालत क्या है, छोटी छोटी चीजें जो किसान जिसका इस्तेमाल करता है उन सभी के ऊपर जीएसटी लगा दिया गया। जितने इक्विपमेंट्स किसान इस्तेमाल करता है उसके ऊपर, सबके ऊपर जीएसटी लगा दिया गया। उसका नतीजा ये हुआ कि एक किसान औसतन मात्र आज 27 रुपए प्रतिदिन उसकी सिर्फ कमाई रह गई है, तो किस प्रकार से वो अपने पूरे परिवार का पालन करेगा। और ये वो सरकार है, वो भारतीय जनता पार्टी है जो कि ये कहते थे कि हम किसानों की आय को दो गुना कर देंगे। दो गुना करने की बात तो दूर, और कम किसानों की आय हो गई है। और जो मिनिमम जीएसटी, मिनिमम जो एमएसपी की बात करते थे, लीगली गारंटी जिसकी बात करते थे, वो दूर दूर तक के उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। आज भी मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस उतने नहीं है जितने पहले कांग्रेस के जमाने में जिस तेजी से बढ़ते थे। तीसरा, भ्रष्टाचार की अगर हम बात करें, क्रोनी कैपिटलिज्म की अगर हम बात करें, मित्र पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने की बात करें, तो इससे बड़ा क्या भ्रष्टाचार हो सकता है कि साधारण जनता का पॉलिसी, जो LIC के पॉलिसी धारक है वो साधारण जनता है, उसके पैसे का इन्वेस्टमेंट, LIC की पॉलिसी की इन्वेस्टमेंट इन लोगों ने मित्र पूंजीपति अडानी जैसे कंपनियों के अंदर इन्होंने वो पैसा इन्वेस्ट कर दिया। SBI जो है वो आगे बढ़ करके उसको मदद करने के लिए कि मित्र पूंजीपति जो नरेंद्र मोदी जी के हैं वो कहीं पे डूब ना जाए वो कंपनी, उसके अंदर वो पैसा इन्वेस्ट करता है, उसमें वो लोन देता है। LIC उनके स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है और उसका नतीजा ये होता है कि उसके अंदर, उसकी वजह से जो गरीब लोग, जो साधारण लोग जो LIC के पॉलिसी धारक हैं उनका पैसा डूबने के कगार के ऊपर है, उनके LIC पॉलिसी धारक जो है वो नुकसान के अंदर है। तो जो LIC के पास में जो टोटल कुल जमा पूंजी जो सब लोगों की थी वो आगे बढ़ने की जगह वो कम हो गई, क्योंकि गलत जगह के ऊपर इन्वेस्टमेंट इस सरकार की वजह से है। इससे बड़ा भ्रष्टाचार का मुद्दा और इससे बड़ा मित्र पूंजीपति क्रोनी कैपिटलिज्म का मुद्दा इससे बड़ा नहीं हो सकता है। आज आधे पौने धामों के ऊपर एयरपोर्ट्स बेचे जा रहे हैं, सरकारी संपत्तियां बेची जा रही हैं, सारे नियम ताक पे रखे जा रहे हैं, मोनोपोलीज क्रिएट करी जा रही हैं, और बगैर किसी लेवल प्लेइंग फील्ड के ये अपने खुद कुछ मित्र पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए सरकार और भारतीय जनता पार्टी कर रही है। चौथा मसला जो महत्वपूर्ण